शेयर बाजार में पहले तो ये समझ लीजिए कि ये कोई रातों रात करोड़पति बनने का कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। ये नहीं, यहाँ पे क्या वो हम लोग बचपन में पढ़े ना, धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सो गड़ा ऋतु आए फल होए। जी, शेयर बाजार की स्टोरी ये है। अगर आप इसको 10 साल 15 साल का व्यू रखते हैं तो आप यहाँ पर वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं, और क्वार्टरली और हाफ ईयरली और 1 साल का व्यू रखेंगे तो अल्टीमेटली आपके हाथ में यहाँ पर कुछ भी नहीं आने का है। तो पहले तो वो अपने दिमाग से हटा दे कि मेरे को जल्दी जल्दी करोड़पति बनने का है।